सर ये मॉकड्रिल किस चीज़ की हुई है? ये आगामी माह जो हमारे बरसात के हैं उसमें बाढ़ों से हमारे कई गांव प्रभावित होने के आशंके हैं, तो उस दृष्टि से शासन की तरफ से ही आज मॉक ड्रिल के लिए यहाँ पे कहा गया है कि जब कोई गांव डूबता है, कोई मकान डूबता है, तो उसको हम लोग किस तरीके से बचाव उसका करेंगे, किस तरीके से उसको सुरक्षा देंगे, उसके खान-पान की व्यवस्था, उसके रहने की व्यवस्था, उसको किसी प्रकार की कोई दिक्कत ना हो, उसके लिए आज हम लोग यहाँ पे मॉक ड्रिल कर रहे हैं। जिसका अभी हम लोगों ने यहाँ से लोगों को ले जाके अभी अपने जो राहत शिविर बनाए रखे हैं, उसमें हम वहाँ पे डॉक्टरों की सुविधा, फायर ब्रिगेड की सुविधा, खान-पान की सारी सुविधाएँ किए हैं और इस तरीके से हम पूर्वाभ्यास करते हुए आगामी बाढ़ से लोगों की सुरक्षा कर सकेंगे। अगर सर लोग डूबते हैं तो उनको किस तरीके उस बचाएँ? तरीके से हमारे गोताखोरों की भी व्यवस्था है और अगर ऐसी कोई सूचना मिलती है कहीं पे कोई डूब रहे हैं, तो लगातार गोताखोरों के माध्यम से, नाव के माध्यम से उनको तत्काल हम लोग राहत देंगे और निकालेंगे, बचाएँगे।